गाइस, तो फिर से स्वागत है मेरे एक नए वीडियो पे। जैसे कि आज आया है चिप कार्ली ब्रो। चिप कार्ली मेरे पास टैटू बनाने के लिए उसके फिंगर पे। मैं भी छोटा मोटा यूट्यूबर हूँ, जाके सब्सक्राइब कर लेना चिप कार्ली। डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को लिंक मिल जाएगा मेरे चैनल का। मैं @ करके इसका अकाउंट का नाम मेरे थंबनेल पे लिख दूंगा नीचे पे, तो आप उसमें क्लिक करो और ब्रो को, भाई को भी सपोर्ट करना। इस लाइक एंड सब्सक्राइब तो हम लोग का बाबू भैया को बहुत मेहनत कर रहे हैं। तो आज हम लोग जाने वाले हैं पंचर। अभी हम लोग पंचर बनाने वाले हैं। मेरे बाइक पे हवा बिल्कुल नहीं है, आप देख पा रहे हो, साउंड सुनाई दे रहा है आपको, बिल्कुल ही हवा नहीं है। मैंने बैग ले लिया, बैग के अंदर पे मेरे पंचर किट है, तो मैं जाके पंचर मारूंगा। खुद से मारूंगा तो कम पैसे में हो जाएगा, नहीं तो 2 छेद का 200 लगता है, 2 छेद का 200 पड़ेगा। तो मैं खुद से करूँगा तो 50 रुपीज़ दे दूँगा और हो जाएगा। बस मुझे उनसे पंप चाहिए, एयर डालने वाला पंप चाहिए। तो घुमाता हूँ, कर्ली प्रो घुमाएगा। मैं थोड़ा वीडियो कर लेता हूँ। देख पा रहे हो, गंदा, पूरा गंदा हो रखा है। हाँ, देख पा रहे हो, पूरा किलो मिट्टी जमा है और बहुत हालत खस्ता है। तो बात कल स्टार्ट हुआ है मेरे बाइक का, शायद 2 हफ्ता हो गया, शायद मैंने निकाला नहीं। और साउंड भी सुन पा रहे होगे, खड़खड़ का साउंड करे, टाइमिंग चेन का अच्छे से नहीं बना पाया मैं, क्योंकि एक नट नहीं मिला। तो फिर से कभी दिन लेके जाऊंगा, बनाऊंगा। उधर से निकल के इधर आ गए। और अभी मैं तो नहीं चढ़ सकता क्योंकि हवा नहीं है, बिल्कुल पंचर है। तो मैं किसी के लिए वेट करता हूँ, कोई दोस्त, कोई भैया आएगा तो मैं उससे लिफ्ट मांगूंगा। उसके बाद जाऊंगा बाज़ार पे जाके ठीक कर लूँगा पंचर। तो वेट करते हैं किसी का, ना कर ली। हम हल्का है बोल के हम जा रहे हैं बाइक से, क्योंकि बाबू भैया बहुत भारी है। तो मैं 70 किलो का हूँ लगभग, अराउंड 6। हाँ और देख पा रहे हो, हमारे यहाँ काम चल रहा है, रिजॉर्ट बन रहा है शायद। तो मोंटू भैया को मिल गए। अभी हम मोंटू के भैया के साथ ही जाएंगे। चलाने को मिला न्यू बाइक, तो मैं चलाऊंगा अभी। हाँ, और देखो बेटी बची है, वो पहुंच गए बाजार पंचर दुकान पे। वो इधर में भैया से मांगूंगा पंप। बाबू भैया आज का बाइक बना रहे हैं यहाँ से। ये देख सकते हैं, अभी वो कर रहे हैं, लगा दिया अपना। वो बाबू भैया खुद बना रहे हैं पंचर। लगा दिया वो पंचर। ये तो हम लोग पंचर मार के अभी जा रहे हैं तेल डालने के लिए। पंचर बना के फिर पेट्रोल भी डाल के वापस आए हुए हैं सूरज की दुकान पे। अभी उधर जाके दुकान पे कुछ खाएंगे पिएंगे, फिर लाइट आया तो टैटू बनाएंगे, नहीं तो फिर घूमेंगे थोड़ा। तो अभी हम लोग स्टिंग पेंगे। चेस हाँ, तो हम लोग शैम्पू ले ले, नाम लिखने के लिए 100-200। हाँ, फट से छुट्टी टाइम में आ जाना। मैंने दिन में टाइम निकाल के 1-2 घंटा। तो अभी लाइट नहीं है तो हम लोग अभी जाएंगे बाइक धो के आएंगे थोड़ा बस्ती साइड। नहीं तो देखते इधर कहीं पास में धुल सकते हैं तो धुल लेंगे, नहीं तो बस्ती में वो नदी पे, वो पुराना ब्लॉग आपने देखा है, एक नदी, उस पर हम लोग अपने बस्ती के नदी उधर जाके धुलेंगे। एक मग ले लेंगे, ये भी पी रहा, हम दोनों पी रहे अभी। हम लोग बैक साइड से अपने घर की ओर जा रहे हैं। अपने घर जाके एक मग ले लेंगे, उसके बाद एक कपड़ा ले लेंगे छोटा साफ करने के लिए, कपड़ा और एक मग लेके। शैम्पू तो ले लिया हमने, उसके बाद जाएंगे नदी, उसके बाद चमका के आएंगे बाइक। अभी
ये वाला मग को ले लूँगा, ये वाला मग। उसके बाद साफ करने के लिए ये कपड़ा ले लूँगा। कपड़ा और मग ले लिया, अभी जाएंगे। तो मैं इसीलिए नहीं आता बस्ती, क्योंकि बस्ती का रास्ता आप देख लो। ये रास्ता कब बनेगा? जब मैं एमएलए बनूंगा या विधायक बनूंगा तो ये रास्ता बनाऊंगा पहले, सबसे फर्स्ट। क्योंकि इसी रास्ते से गांव के आदमी मेडिकल आते हैं, काम से आते हैं, मार्केट आते हैं, तो बहुत तकलीफ होता है। तो मैं जब भी आप मेरे को सपोर्ट करना, मैं विधायक बनूंगा नहीं तो कुछ ही बनूंगा, तो मैं ये रास्ता पहले बनाऊंगा। तो हम लोग पहुंच गए नदी के पास। वो रहा नदी, वो रहा ब्रिज, और ये रहा वाली ब्रो। तो अभी धुलेंगे, जूता भी खोल लेंगे और ले लॉन्ग पेन के साथ ही, फुल पेन के साथ ही अंदर जाना पड़ेगा हमें। और पानी बहुत थोड़ा गहरा हो गया, साफ भी हो गया। तो हम लोग स्टार्ट हो गए अभी धुलने के लिए। और पानी भी देख पा रहे हो, पूरा साफ पानी है। फिर गेंद तो भी आ गया। अभी हम लोग थोड़ा लेक्चर मारेंगे। पूरा मुड़ के देता था, और तब था ही नहीं। स्पोर्ट बाइक जैसा लगता था ना। रेड कलर में था ही नहीं एक बार, एक थी भी। फिर आए हम लोग गैरेज पे, आके ऑयल डाल लिया चेन पे। अभी घर जाएंगे शायद। हो गया हमारा बाइक धुल के हो गया। फिर हमने चेन पे ऑयल भी डाला। फिर अभी लाइट नहीं है, तो अभी कार्ली को छोड़ने जाएंगे उसके बस्ती, कावो बस्ती पे इधर से। और 2 किलोमीटर दूर है, 2 किलोमीटर। फिर 6 बजे को आएगा शायद लाइट, तो कार्ली वापस से आएगा बनवाने मुझसे टेटू। तो उसको छोड़ के आते हैं, उसके बाद देखते हैं कब लाइट आता है, टेटू बनाने मिलता है और क्या क्या करेंगे। शायद आज कुमारी, महारीपुर कुमारी पे आज फंक्शन भी है, कोसारी, सुनल कोसारी फंक्शन, जुबली, गोल्डन जुबली शायद, हाँ गोल्डन जुबली। तो देखते हैं, उधर भी जाने को मिलता है तो आपको जाके दिखाएंगे। शाम को जाऊंगा शायद, थोड़ा फ्रेश आप खोलूँगा। लाइट नहीं है अभी, फ़ोन भी चार्ज कर लूँगा, उसके बाद जाऊँगा। अभी इसको छोड़ने जा रहा हूँ। और दोस्तों मैं कहना चाहता हूँ, मैं अगर, और ये रास्ता भी मैं बनाऊंगा, अगर मुझे सपोर्ट करोगे, मुझे एमएलए बना दोगे, तो मैं ये रास्ता भी ठीक कर दूँगा। गड्ढे देख रहे हो आप। फाइनली हम लोग का घर पहुँच चुका है। हम लोग अभी ये बाबू भैया हमको छोड़ने गए थे, मेरा घर है। सो गाइस अभी बाबू भैया को क्या हो रहा है? ये शादी करने के लिए पहुँच गए हम लोग कार्ली ब्रो का घर। मेरा घर उधर है। सो बाबू भैया को थैंक यू हमको घर पहुँचाने के लिए। अभी सीधा मिलते हैं, शाम को मिलते हैं। होगा, मैं भी चलता हूँ। तो मैं घर ही जा रहा था, तो मुझे रास्ते पे क्या दिखा आपको दिखाता हूँ। एक मछली दिखा मुझे, ये देखो आप, देख पा रहे हो। ये व्यू में पानी पूरी खा रहा है, कुमारी है अभी। सब ऐसे ना भाई, चिंता कुछ नहीं करती है। এই আছে সব আছে। नेक्स्ट शॉट। हेलो गाइस, हम लोग आज कुमारी में बहुत अच्छा एंजॉय कर रहे हैं हम लोग ना। सभी भी है हम लोग का, और सिंगर को दिखेंगे हम लोग।
Thank you.